ट्रक के एयर फिल्टर से निकला चिड़ियों का घोंसला। मैं यहाँ बैठकर एक शख्स का इंतजार कर रहा था, वो है ये ग्रीस वाले पंडित जी। और इनके आते ही हम आ गए सीधा गाड़ी चेक करने। यहाँ 3 गाड़ियाँ आई थी। हमने अपने फटाफट से अपने काम में लग गए। मुझे कमानी का एक बुल ढीला देखा जिसको मैंने टाइट किया। हमारे यहाँ मोस्ट ऑफ द टाइम अपने काम से काम रखते हैं सब लोग। जिसके बाद ड्राइवर साहब ने खोला एयर फिल्टर और उसमें निकला ये चिड़ियों का घोंसला। वैसे तो इसको बहुत हंसी आ रही थी, पर मैंने ऊपर देखा तो ये ऊपर का कुछ हिस्सा टूटा हुआ था, जहाँ शायद चिड़ियों ने घोंसला बनाया और अनफॉर्चुनेटली जब गाड़ी स्टार्ट हुई तो उसने अंदर खींच लिया। सो बैड। ऐसे ही ब्लॉग देखने के लिए मुझे फॉलो सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही।